Morning to all of you. Today we will start next exercise of trigonometry, and that is exercise 8.4. Now this exercise, before going to this exercise, I want to tell you identities based cos square theta plus sin square theta equal to 1, and these identities are very important. These are only 3 number, but you have to remember this, that cos square theta plus sin square theta equal to 1, 1 plus sec square, 1 plus tan square theta equal to sec square theta, 1 plus cot square theta equal to cosec square theta. So these are the 3 identities. Suppose sin square theta is given to you, so you can change this identity as 1 minus cos square theta, or we can say that tan square theta equal to sec square theta minus 1, or we can say that tan sec square theta minus tan square theta equal to 1. In this way you can change the identities. So these are the 3 identities. Learn these identities by heart. Now we move to the question based on these identities. First, I am taking question number 4. Choose the correct option. Now what is the fourth part? 1 plus 10 square a upon 1 plus cot square a. Can you do this question? Try it in your copies. Now see, what is the identity? 1 plus tan square theta is sec square theta. So here we can write sec square a. And what is 1 plus cot square a? It is cosec square a. Cosec square a. Right here, identities. This identity number 2 is written here, and identity number 3 has to be written here. Write your identities. Now, what is sec square a? Yesterday I had explained. Cosec 1 upon cos square a upon 1 upon sin square a. Now, this part we will do it. It will be reciprocal. And what we will get? Sin square a upon cos square a. And what is sin square a upon cos square a? Tan square a. So, which option is going on? This is the option number 4th, D. So, this question comes of 1 mark. Now, we move to next question, and that is very important question. And I see that every year this question is being asked in board exams. You can practice this type of questions more. Sec square 54 degree minus cot square 36 degree, cosec square 57 degree minus tan square 33 degree plus 2 sin square 38 degree, sec square 52 degree minus sin square 45 degree. देखने से लग रहा होगा question बहुत tough है. Now, but now, no, it's very easy. क्या करोगे इस question में? कैसे इसको सोचोगे? क्या हमें इस 54 और 36 में कुछ relation नजर आ रहा है? हाँ, 36 को हम किस में convert कर सकते हैं? 54 में. How? क्योंकि अब यहाँ पर इनके arguments अलग अलग हैं. यहाँ 54 degree है, यहाँ 36 degree theta है. तो हम क्या करेंगे? दोनों angle को, हम theta angle को हम same करेंगे. कैसे? Sec square 54 degree. You can write 36 को हम क्या लिख सकते हैं? 90 minus 54 degree. और cot किसमें convert कर सकते हैं? हम 10 के अंदर convert कर सकते हैं. क्योंकि हमको ये identity मिल जाएगी, sec square theta minus tan square theta equal to 1. और नीचे हम क्या करेंगे? cosec square 57 degree minus,
अब हमको इसको क्या लिख सकते हैं, 33 को हम क्या लिख सकते हैं, 90 माइनस 33 डिग्री, तो हमको क्या मिल जाएगा, सॉरी 90 माइनस 57 डिग्री हम ये लिख सकते हैं, क्योंकि हमने 33 को हम क्या लिख सकते हैं, 90 माइनस 57, तो sec स्क्वायर 54 डिग्री माइनस, और cot स्क्वायर को मैं क्या लिख सकती हूँ, cot स्क्वायर को मैं क्या लिख सकती हूँ, tan स्क्वायर थीटा, ये आइडेंटिटीज कल हमने करी थी, तो हमारे पास में ये आ गया sec स्क्वायर थीटा माइनस tan स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1। ऐसे ही नीचे हम क्या कर सकते हैं, cosec स्क्वायर 57 डिग्री माइनस, और tan किस में कन्वर्ट हो जाएगा, cot में, कल हमने आइडेंटिटी देखी थी tan 90 माइनस थीटा इक्वल टू cot थीटा, तो यहाँ पर आपको ब्रैकेट में आइडेंटिटी लिखते जाना है और ये हो जाएगा cot स्क्वायर 57 डिग्री, तो sec स्क्वायर थीटा माइनस tan स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1, ये वाली आइडेंटिटी से हम ओपन कर सकते हैं 1, और यहाँ पर क्या हो जाएगा cosec स्क्वायर थीटा माइनस cot स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1, तो ये हमारा एक पार्ट सॉल्व हो गया है। अब हम सेकेंड पार्ट लिखते हैं, प्लस 2 साइन स्क्वायर 38 डिग्री और सेक स्क्वायर 52 डिग्री, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, 2 साइन स्क्वायर 38 डिग्री और सेक को हम किस में कन्वर्ट करेंगे, अब पहले तो हम वैसे ही लिखे सेक स्क्वायर 52 को मैं क्या लिख सकती हूँ, 90 माइनस 38 डिग्री, 98 माइनस 38 डिग्री लिख देंगे हम 52 को, तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, 2 साइन स्क्वायर 38 डिग्री और sec किस में कन्वर्ट हो जाता है, कल हमने आइडेंटिटी देखी थी sec 90 माइनस थीटा इक्वल टू cosec थीटा, तो ये मेरे पास आ गया cosec स्क्वायर 38 डिग्री। अब तुम देखो थीटा एंगल दोनों क्या हुए, हमारे सेम हो गए, लेकिन हम देख रहे हैं कि अभी भी हमें जो चीज चाहिए थी वो मिल नहीं पा रही, तो हम इसको क्या करेंगे, वापस आगे और सॉल्व करेंगे। हमने देखा था रिलेशन, डू यू रिमेम्बर व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन कॉसेक एंड साइन, डू यू नो दिस, इट इज द इनवर्स, सो यू कैन कन्वर्ट इट 1 अपॉन साइन स्क्वायर 38 डिग्री। नाउ साइन स्क्वायर 38 डिग्री एंड साइन स्क्वायर 38 डिग्री कैंसिल्स आउट एंड व्हाट डू वी ऑब्टेन हियर, प्लस 2। नाउ व्हाट इज द थर्ड नंबर, दैट इज माइनस साइन स्क्वायर 45 डिग्री, तो इसको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि साइन स्क्वायर 45 डिग्री की वैल्यू हमें पता है, माइनस 1 अपॉन रूट 2 होल स्क्वायर, सो इट बिकम्स 1 प्लस 2 माइनस 1 अपॉन 2, इट बिकम्स 3 माइनस 1 अपॉन 2, और इसको आप एलसीएम लेके आगे सॉल्व कर सकते हो, तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा, 6 माइनस 1 अपॉन 2 दैट इज 5 अपॉन 2। तो ये क्वेश्चन जितना हमको देखने में डिफिकल्ट लग रहा था उतना है नहीं, हमने इसको क्या करा, एक एक स्टेप को लेके सॉल्व करा, और ये दो आइडेंटिटीज हमको ध्यान रखनी है, और जो कल हमने आइडेंटिटीज ली थी जिसमें कि हम उसका इनवर्स करते हैं वो आइडेंटिटीज हमको ध्यान रखनी है, तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं और ये आप प्रैक्टिस करें। आई एम टेकिंग अनदर क्वेश्चन फ्रॉम योर बुक, दैट इज क्वेश्चन नंबर 5th, क्वेश्चन नंबर 2, पार्ट 2nd ऑफ क्वेश्चन नंबर 5th। व्हाट इज द क्वेश्चन, जस्ट यू ट्राई इट इन योर कॉपीज, आई एम डूइंग इट ऑन द बोर्ड। व्हाट इज द क्वेश्चन, cos a 1 प्लस sin a प्लस 1 प्लस sin a अपॉन cos a इक्वल टू 2 sec a। नाउ इन ट्रिग्नोमेट्री वी टेक एनी वन साइड विच इज डिफिकल्ट विच यू कैन सॉल्व इट, तो हम इसमें देख रहे हैं कि RHS को हम ज्यादा कुछ सॉल्व नहीं कर सकते, इसलिए हम क्या लेंगे इसमें LHS, टेक LHS, LHS में हमको इसका LCM लेंगे, LCM लेने का बहुत इजी तरीका है, दोनों को अलग अलग ब्रैकेट में इस तरह से सिंपली लिख लेते हैं, 1 प्लस साइन ए कैंसल्स आउट एंड व्हाट इज लेफ्ट हियर, cos a, cos a cos a मींस cos स्क्वायर a एंड cos a cos a हियर कैंसल्स आउट, व्हाट इज लेफ्ट दिस, तो 1 प्लस साइन a होल स्क्वायर। नाउ हाउ विल यू सॉल्व इट, cos स्क्वायर a, नाउ स्पीक द आइडेंटिटी, व्हाट इज इट,
a plus b का होल स्क्वायर फॉर 1 प्लस sin स्क्वायर a प्लस 2 sin a, a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab अपॉन लेट इट बी, डिनोमिनेटर को सेम रहने दो, अभी हम डिनोमिनेटर को कुछ नहीं कर सकते हैं। अब ऊपर हमको कुछ याद आ रहा है इसको देख के, cos स्क्वायर थीटा प्लस sin स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1, सो इट बिकम्स 1 प्लस 1, इन दोनों को हम लेंगे तो ये क्या हो गया 1, 1 प्लस 1 2 प्लस 2 sin a अपॉन 1 प्लस sin a अपॉन cos a। अब हम इसमें क्या करेंगे, 2 को कॉमन ले लें, 2 1 प्लस sin a अपॉन 1 प्लस sin a और यहां पर आ जाएगा cos a। अब ये ब्रैकेट पूरा सेम है एज इट इज, हमने काट दिया है इसको, हमारे पास क्या बचा 2 अपॉन cos a। एंड व्हाट डू वी वांट टू ऑब्टेन, sec a, तो sec a क्या होता है याद आया आप लोगों को, 1 अपॉन cos a इक्वल टू sec a, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं 2 sec a। अब जितनी भी इसमें आइडेंटिटीज यूज हो रही हैं वो सब हमको किस साइड पे लिखनी है, राइट साइड पे, और यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर लिखी जाती हैं आइडेंटिटीज, ये आपको एक चीज ध्यान रखनी है। और लास्ट में हमको स्टेप करना पड़ेगा 2 sec a इक्वल टू आर एच एस, हेंस प्रूव्ड। समझ में आ गया इसका सॉल्यूशन। नाउ वी मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट, और ये क्वेश्चन एनसीईआरटी के अंदर एक अपने अलग तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है और इसके अंदर एक अलग ही तरह की आइडेंटिटी यूज होगी, इसलिए सब बच्चे इस क्वेश्चन के ऊपर ध्यान दें। कम ऑन लुक एट द बोर्ड, सी व्हाट इज द क्वेश्चन, टेन थीटा अपॉन 1 माइनस कॉट थीटा प्लस कॉट थीटा अपॉन 1 माइनस टेन थीटा इक्वल टू 1 प्लस sec थीटा cosec थीटा। अब इसमें भी हम देखते हैं RHS तो हमारे ऑलरेडी सॉल्व करी दी है, और तो हमको क्या लेना पड़ेगा इसमें भी, टेक LHS, थोड़ा छोटा लिखना पड़ रहा है मुझे क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी है। अब आप इसके अंदर देख रहे हैं कि tan थीटा गिवन है, cot थीटा और tan थीटा में कुछ रिलेशन होता है, तो हम पूरे को पहले tan में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। तो tan थीटा 1 माइनस व्हाट इज cot थीटा, इनवर्स ऑफ tan थीटा, सो राइट हियर 1 माइनस tan थीटा प्लस 1 माइनस 1 अपॉन tan थीटा, और ये 1 माइनस tan थीटा है ही गिवन हमारे पास में। अब इसमें देखिए जब भी हमारे पास में माइनस वगैरह या प्लस वगैरह कुछ आते हैं तो हमें कैसे सॉल्व करना होता है उस स्टेप में, एलसीएम, और कोई तरीका ही नहीं है। तो हम इसमें क्या करेंगे, टेन थीटा नीचे का, इसमें हमने एलसीएम लिया टेन थीटा, तो ये हो गया हमारे पास में टेन थीटा माइनस 1, बीच में प्लस एज इट इज रहने दो। अब इस स्टेप को आप लोग सॉल्व कर सकते हो, जनरली स्टूडेंट यही गलत करते हैं और जो भी मिस्टेक होती है बच्चों की यहीं पर ही हो रही है, वो क्यों, क्योंकि बच्चे 1 माइनस टेन थीटा को सीधा ऊपर ले जाते हैं, यहाँ ऐसा नहीं होगा। देखो ये कैसे ऊपर जाएगा, यहाँ जैसे हम सपोज करो मानते हैं कि नीचे 1 है तो हम इसका रेसिप्रोकल करते हैं, तो ये क्या होता है 1 अपॉन टेन थीटा इंटू 1 ऊपर जाता है और 1 माइनस टेन थीटा नीचे आता है, यहाँ पर बच्चे मिस्टेक करते हैं इस स्टेप में, तो ये आपको ध्यान रखना है इसको शिफ्ट करते समय। अगर आप लोगों को नहीं ध्यान पड़ रहा है तो यहाँ नीचे छोटा सा 1 लगा लीजिए और फिर उसको रेसिप्रोकल करिए, यहाँ पर भी ऐसे ही होगा, यहाँ पर कोई जरूरत नहीं है 1 लगाने की, सीधा ये ऊपर रेसिप्रोकल हो गया, तो ये हो गया टेन स्क्वायर थीटा और नीचे आ गया टेन थीटा माइनस 1 प्लस 1 अपॉन टेन थीटा 1 माइनस टेन थीटा। अभी मैंने बताया था कि बीच में कभी भी प्लस होता है माइनस होता है तो हम उसको कैसे लेते हैं, एलसीएम, और एलसीएम लेना इसमें बहुत इजी है। लेकिन अब फिर इसमें एक चीज आपको दिखाई दे रही होगी कि यहाँ एलसीएम लेना बहुत डिफिकल्ट है क्योंकि टेन थीटा माइनस 1 है और यहाँ 1 माइनस टेन थीटा है, तो हम इसका साइन चेंज कर सकते हैं कैसे, वो देखिए टेन स्क्वायर थीटा अपॉन tan थीटा माइनस 1,
साइन चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्लस की जगह अगर मैं माइनस कर देती हूँ तो मेरे पास में जो मेरे को चाहिए वो मिल जाएगा टेन थीटा माइनस वन। अगर आप इसको अब सॉल्व करते हो तो माइनस टेन थीटा माइनस माइनस प्लस वन, तो हमने चेंज भी कर लिया, जो हमें चाहिए था वो मिल भी गया और हम कुछ इसके अंदर क्वेश्चन में चेंज भी नहीं हुआ है। अब हम सिंपली इसका एलसीएम ले लेंगे आराम से। क्या एलसीएम हुआ? टेन थीटा माइनस वन। अब हमने क्या करा, टेन थीटा माइनस वन एलसीएम में कट गए, बचा क्या टेन थीटा, और इस टेन थीटा को मैं टेन स्क्वायर थीटा से मल्टीप्लाई करूंगी तो क्या आएगा, टेन क्यूब थीटा। टेन क्यूब थीटा माइनस, ये पूरा एज इट इज खत्म हो गया, खाली क्या बचता है मेरे पास में वन। समझ में आ रहा है आप लोगों को? ऊपर का मैं रब कर रही हूं थोड़ा सा क्योंकि मेरे पास स्पेस कम है, मैंने यहां से रब कर दिया इसको। अब आप यहां से देखिए, अभी लिखो नहीं, बाद में लिखना, पहले यहां ध्यान से देखो। टेन क्यूब थीटा माइनस वन को मैं क्या लिख सकती हूं, वन क्यूब, क्योंकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो वन क्यूब अपॉन नीचे का एज इट इज रहने दीजिए, उसको हाथ नहीं लगाना है हमको। अच्छा, कोई बच्चा मुझे बताएगा कि ए क्यूब माइनस बी क्यूब की आइडेंटिटी? हाँ यस, बोलो तुम बोलो। ए क्यूब माइनस बी क्यूब इक्वल टू ए माइनस बी, वेरी गुड। ए स्क्वायर माइनस ए बी प्लस बी स्क्वायर, इज इट करेक्ट? ए क्यूब माइनस बी क्यूब, हियर आई थिंक शायद प्लस कम्स, ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर इट इज, ठीक है। तो अब यहां पर हम a माइनस बी की जगह क्या लिखेंगे, टेन थीटा। ये हमारा a है और ये हमारा b है, तो हम इधर लिखेंगे टेन थीटा माइनस वन, और यहां हमारे पास आएगा टेन स्क्वायर थीटा। कुछ नहीं करना है हमको, बस a की जगह और b की जगह लिखते जाओ, और यहां पर आ जाएगा मेरे पास में टेन टेन थीटा, टेन थीटा, और बी स्क्वायर की जगह मेरे पास आ जाएगा वन, और नीचे क्या आएगा मेरे पास में एज इट इज, उसको हमको अभी कुछ नहीं करना है, टेन थीटा माइनस वन। देखो कभी भी इसमें ज्योमेट्री में एक एक नंबर नहीं कटता है। अब तुम देखो ये पूरा ब्रैकेट और ये पूरा ब्रैकेट सेम है, तो पूरा ब्रैकेट हट गया हमारे पास में। तो अब मेरे पास में क्या बचा है यहां पर, टेन स्क्वायर थीटा। अब हम यहीं पर एक और चीज देख लेते हैं, अगर मैं इसके नीचे tan थीटा लिखती हूं तो tan थीटा क्या है, पूरे ब्रैकेट के नीचे है, तो हम इसमें क्या करेंगे, tan स्क्वायर थीटा अपॉन tan थीटा प्लस tan थीटा अपॉन tan थीटा प्लस, क्योंकि ये एलसीएम पूरे का है तो सबके नीचे आएगा tan, तो ये मेरे पास में क्या बचा है यहां पर tan थीटा, इधर क्या बचेगा वन, और 1 प्लस टेन थीटा क्या होता है, cot थीटा। या भी हम इसको 1 प्लस टेन थीटा, हम सिंपलर की तरफ जाएंगे क्योंकि हमें sec और cosec चाहिए यहाँ पर, तो मैं टेन थीटा को और क्या लिख सकती हूँ, sin थीटा अपॉन cos थीटा, लेकिन ये 1 अपॉन टेन थीटा है तो ये हो जाएगा cos थीटा अपॉन sin थीटा। ये स्टेप समझ में आ गया आप सब लोगों को, क्योंकि टेन थीटा है sin अपॉन cos, तो cos ऊपर जाएगा और sin नीचे आ जाएगा। अब हम tan थीटा की जगह हम क्या लिख सकते हैं, sin थीटा अपॉन cos थीटा, और ये cos थीटा अपॉन sin थीटा, हमें 1 मिल चुका है इसलिए 1 को मैं बाहर की तरफ निकाल रही हूं धीरे धीरे, 1 को मुझे नहीं छेड़ना है क्योंकि 1 ऑलरेडी हमको मिल चुका है। अब हम इसमें क्या करेंगे, वापस हमें LCM लेते हैं cos थीटा, क्योंकि हमको ये दोनों को सॉल्व करना पड़ेगा, तो इसमें हमने एलसीएम लिया cos थीटा और ये हो गया sin थीटा, तो मेरे पास में क्या हुआ sin स्क्वायर थीटा प्लस sin थीटा हो जाएगा cos स्क्वायर थीटा प्लस 1, और sin स्क्वायर थीटा प्लस cos स्क्वायर थीटा वापस उस आइडेंटिटी पे आ जाओ, क्या थी आइडेंटिटी मेरे पास में sin स्क्वायर थीटा प्लस cos स्क्वायर थीटा की, 1 1 अपॉन cos थीटा sin थीटा प्लस 1। अब 1 अपॉन cos थीटा क्या होता है, वापस उस चीज पे आओ sec थीटा, और 1 अपॉन sin थीटा
cosec theta plus 1, और यही हमारी क्या है RHS, तो equal to RHS, hence proved. Okay students, आज की क्लास अब हम नी रखते हैं और अब आप ये क्वेश्चन प्रैक्टिस करें. 8.4 के और कुछ क्वेश्चंस इम्पोर्टेंट हैं, वो कल हम रिवाइज करेंगे और आपको रिवीजन मेरे साथ फास्ट थोड़ा करते जाएं. इसके जैसे ही दूसरे क्वेश्चन और करते जाएं, वैसे मैं अपने लास्ट क्लास में आपको कुछ और एक्स्ट्रा क्वेश्चन दूंगी प्रैक्टिस के लिए. और यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन पे जाएं, नो आज द प्रॉब्लम्स. ओके, थैंक यू.